टूटा और इसको रिपेयरिंग किया, काम बन गया। मैं छोटू बाइक पेन खजूली से और मेरे पास है यामाहा R15M। और इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम यह है कि चलते चलते अचानक इंजन का एक अजीब सा साउंड आने लगा। थोड़ा सर्विस रैम्प को करते हैं डाउन और इग्निशन ऑन करते हैं। चलते चलते अचानक ये साउंड आया है, इंजन से एक अजीब सा साउंड आ रहा है कट कट का। आप लोग साउंड पहले सुन लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ इसका प्रोसेस क्या है। और इस तरह का आप लोग के बाइक में अगर साउंड आ रहा है तो आपको क्या क्या चीज़ टेस्टिंग करना पड़ेगा। आप नॉर्मल देख लिए कि इंजन से किस तरह से टिक टिक का नॉइज आ रहा है। तो अगर ऐसा साउंड आप लोग के बाइक में चलते चलते अचानक आ जाए, बाइक में इंजन ऑयल सही है, इंजन ऑयल का फिल्टर भी सही है, और साथ ही बात कर ले तो अगर इस तरह का साउंड आ रहा है तो इसका मोस्ट सबसे फर्स्ट जो आपको टेस्टिंग करना है वो है बाइक का टाइमिंग चेन का टेंशनर। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, टाइमिंग चेन का टेंशनर, जो कि R15 सीरीज में सबसे ज़्यादा टेंशनर नहीं टूटता, उसको जो टाइट करके रखता है ना स्प्रिंग, वह स्प्रिंग टूट जाता है। और चाहे R15 है या फिर M1015 है, R15 वर्जन 1, वर्जन 2, वर्जन 3, वर्जन 4, R15S या फिर R15M है, इनसे कोई डिफरेंट नहीं है। ये किसी भी बाइक में इस तरह का साउंड आ सकता है, फिर चाहे वो MT15 है। होता है जब हम ओवर स्पीड ड्राइव करते हैं इंजन थोड़ा बहुत हीट होता है, तो उस टाइम टाइमिंग चेन का टेंशनर के पीछे एक स्प्रिंग रहता है, उसका बिल्ड क्वालिटी इतना थर्ड क्लासिक क्या ही बताए। स्प्रिंग कभी भी टूट जाता है, और जैसे स्प्रिंग टूटेगा तो टाइमिंग चेन ढीला हुआ, टाइमिंग चेन ढीला हुआ तो इंजन में टाइमिंग चेन से हो जाएगा, और जैसे लगेगा कि आपके बाइक में टैपर से साउंड आ रहा है, लेकिन एक्चुअल वो साउंड रहता है टाइमिंग चेन टेंशनर का। यानी फाइबर ओपन करेंगे उसके बाद ये टेंशनर खुल के बाहर आएगा। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए। और क्या आप लोग के बाइक में कभी इस तरह साउंड आ रहा है तो भाई को एक बार कमेंट कीजिए, और बाइक के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है फटाफट से आप लोग कमेंट कीजिए, एक एक कमेंट का मैं आप लोग को रिप्लाई दूंगा। और चैनल पर नया तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। को जब हम ओवर स्पीड ड्राइव करते हैं इंजन थोड़ा बहुत हीट होता है, तो उस टाइम टाइमिंग चेन का टेंशनर के पीछे एक स्प्रिंग रहता है, उसका बिल्ड क्वालिटी इतना थर्ड क्लासिक क्या ही बताए। स्प्रिंग कभी भी टूट जाता है, और जैसे स्प्रिंग टूटेगा तो टाइमिंग चेन ढीला हुआ, टाइमिंग चेन ढीला हुआ तो इंजन में टाइमिंग चेन से हो जाएगा, और जैसे लगेगा कि आपके बाइक में टैपर से साउंड आ रहा है, लेकिन एक्चुअल वो साउंड रहता है टाइमिंग चेन टेंशनर का। यानी फाइबर ओपन करेंगे उसके बाद ये टेंशनर खुल के बाहर आएगा। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए। और क्या आप लोग के बाइक में कभी इस तरह साउंड आ रहा है तो भाई को एक बार कमेंट कीजिए, और बाइक के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है फटाफट से आप लोग कमेंट कीजिए, एक एक कमेंट का मैं आप लोग को रिप्लाई दूंगा। और चैनल पर नया तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अभी बात कर लेते हैं, आप देखिए यही है वो टेंशनर। टेंशनर के पीछे में आपको कुछ इस तरह का आपको रबर देखने को मिला, जो कि नॉर्मल R15 में TVS स्पोर्ट में आ जाता है। रबर को आपको ओपन करना है, कोई आपको एक इस तरह से जुगाड़ बनाना है, कोई आपको एक इस तरह से स्पोक का जुगाड़ बनाना है। और यहाँ से आपको देखिए ऑटोमेटिक ये फ्री है, यहाँ से इसको एडजस्ट कर रहे हैं, साउंड रिमूव, साउंड हमारा रिमूव हो गया। जैसे इसको छोड़ते हैं तो दोबारा से साउंड आना स्टार्ट, क्योंकि ये टाइमिंग जन को टाइट करके रखिए नहीं पाता। देखिए इस बाइक के अंदर अभी टाइपड का रॉकर आर्म का साउंड नहीं है, वो नॉर्मल है। इस बाइक में टाइमिंग चेन का, वो भी टेंशनर फेल होने की वजह से टाइमिंग चेन का साउंड आ गया। भाई लोग क्या करते हैं इसमें जुगाड़ करके स्पोर्ट का डाल देते हैं, तो भाई ऐसा गलती बिल्कुल नहीं करना है। 1400 रुपये का ये टेंशनर है और स्पोर्ट का 250 का आता है, दोनों में कुछ ना कुछ तो डिफरेंट होगा, उसके बाद ही कंपनी भाई इतना पैसा ले रहा है। क्वालिटी के अंदर डिफरेंट होगा, और इसका स्प्रिंग किस तरह से टूट जाता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। हमने टाइमिंग चेन का टेंशनर ओपन कर लिया, बिल्कुल छोटा सा प्रोडक्ट है, बोलते हैं ना छोटा पटाखा बड़ा धमाका, तो वही है ये। ऑलमोस्ट इसका प्राइस है 1400-1500 रुपया। और ये देखिए यही वो स्प्रिंग है जो टूटा हुआ है, ये टाइमिंग चेन का टेंशनर स्प्रिंग है जो टूट गया है। और यही टूटने की वजह से ऑटोमेटिक इस तरह से बाहर की तरफ मूव नहीं कर रहा है, क्योंकि टेंशनर का काम है टाइमिंग चेन को टाइट करके रखना। जैसे इसको थोड़ा ढीला कर, फुल टाइट यहाँ से कर दिया, जैसे इसको थोड़ा ढीला करेंगे तो ऑटोमेटिक बाहर फेंकना चाहिए, लेकिन फेंक नहीं रहा बाहर, ढीला कर रहे तब जाके बाहर जा रहा है। अब ये रिपेयर तो होगा नहीं, एक बार चलिए इसको कोशिश करते हैं पार्ट बाय पार्ट ओपन करके, देखते हैं रिपेयर हो रहा है या नहीं। ये मशीन से यहाँ पे देखिए पिंच करके जाम किया, इसको ओपन करने में काफ़ी प्रॉब्लम होगा। वैसे स्प्रिंग तो नॉर्मली यहाँ से बाहर निकल जाएगा, इस तरह से हम राउंड मारेंगे 10-15 राउंड इसके अंदर लपेटा हुआ है, काफ़ी टाइम लगेगा इसको निकालने में। तो चलिए इसको खोल के देखते हैं, बाहर रिपेयरिंग हुआ तो सही है, नहीं तो ऑलमोस्ट ये 1400 से 1500 रुपये का प्राइस है। इस बैग में नया डालेंगे और साउंड रिमूव हो जाएगा। सो गाइस देखिए यहाँ पर टेंशनर को हमने पार्ट बाय पार्ट ओपन कर लिया, इसके अंदर तो है कुछ नहीं, बस ये छोटा सा स्प्रिंग है, और यही स्प्रिंग देखिए यहाँ पे टूट चुका है। अब इस स्प्रिंग को सेम साइज में यहाँ पे बेंड करना पड़ेगा, पीछे से टूटा हुआ है, बाकी इसके अंदर कुछ दूसरा पार्ट नहीं डैमेज है, सिर्फ ये स्प्रिंग टूटा है। तो स्प्रिंग लास्ट से थोड़ा बेंड करते हैं ताकि वहाँ से कोरी नहीं बनना चाहिए, यहाँ पे अगर कोरी बन गया तो फिर वो टूटेगा ही टूटेगा। देखिए अब ये बेंड तो हो गया, अब ये आएगा इसके अंदर, देखते हैं परफेक्ट आ रहा है या नहीं।
ये कुछ इसके अंदर आएगा। और तो रहा है परफेक्ट। इसको थोड़ा अंदर करते हैं यहाँ से। इसको कुछ इस तरह से करना है सेटिंग, और इसको करना पड़ेगा फुल टाइट। मैंने इसको अब मिलाना पड़ेगा, उसके बाद ये बाहर की तरफ पुश करेगा। अगर इसका सेटिंग अल्टरनेट होगा तो फिर ये बाहर की तरफ ऑटोमेटिकली पुश नहीं करेगा, तो फिर टेंशनर कोई काम का नहीं है। बाहर निकालिए, इसको करते हैं पूरा ढीला। इसको पूरा ढीला कर लेना है। उसके यहाँ से इसको पूरा ओपन करना है। ऑलमोस्ट इसको एक राउंड सिर्फ टाइट करने की, एक राउंड इसको टाइट कर लिया। अब इस स्प्रिंग को आपको इस ढांचा में ले जाना है यहाँ पे। दूसरा इसको करना है कुछ इस तरह से सेटिंग, कस के पकड़ के रखना है, और इसके अंदर इसको कर देना है कुछ इस तरह से सेटिंग। देखिए फुल टाइट हो गया। अब इसको जैसे ही थोड़ा ढीला करेंगे, ऑटोमेटिकली बाहर पुश कर रहा है, यानी कि टेंशनर हमारा हो गया रिपेयरिंग। अब काम करेगा। चलिए इसको पुराने को ही रिपेयरिंग करके देखते हैं, सेटिंग करके। काम बन गया तो सही, नहीं तो कस्टमर को तो 1400 का लॉस ही लॉस जाएगा ही जाएगा। पहले एक बार पुराने को रिपेयरिंग करके चला के देखते हैं काम कर रहा है या नहीं। क्योंकि अभी देखिए सिर्फ एक ये स्प्रिंग टूटा और इसको रिपेयरिंग किया, काम बन गया। चलिए करते हैं इसको सेटिंग। सो गाइस देखिए एडजस्टर तो हमारा पुराना है, आप लोग देख लीजिए। ऑटोमेटिकली ये बाहर की तरफ मूव कर रहा है। देखिए आप लोगों को लगेगा कि मैं इसमें स्क्रू ड्राइवर से इसको बाहर निकालूँ, तो ऐसा नहीं। देखिए फुल टाइट, इसको छोड़ दिए, ऑटोमेटिक बाहर निकल रहा है। अभी इसको फुल टाइट करते हैं यहाँ से। परफेक्ट, देखिए फुल टाइट हो गया। अब यहाँ पे थोड़ा हम बॉन्ड का यूज कर लेते हैं, नहीं तो ऑयल का सीलन होने लगेगा। थोड़ा बॉन्ड डाल दिए। अब इसका आ गया ये क्या, गैस किट। गैस किट आप किधर से भी डाल सकते हैं। गैस किट डालना है। गैस किट ब्रांड न्यू है तो बॉन्ड डालने की आवश्यकता नहीं है। अगर गैस किट पुराना ही डाल रहा है तो बॉन्ड आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि गैस किट दब जाता है, जिससे इसके बीच गैपिंग आएगा, तो वहाँ से ऑयल का थोड़ा बहुत सीलन होगा। परफेक्ट यहाँ पर टाइट कर दिया, बॉन्ड डाल दिया। अब चलिए इसको आहिस्ते से करते हैं यहाँ पर सेटिंग। अब ये प्लेट यहाँ पे ऐड करना है, और ये दोनों एटम बोल्ट को फुल टाइट कर देना है। मैं इसको फुल टाइट कर दिया, क्लच इसका खुला हुआ है। अब इसको करना क्या है, यहाँ से थोड़ा एडजस्ट करना है। वो फुल टाइट किए थे तो इसको ढीला करना पड़ेगा। देखिए इसको ढीला कर दिए। अब चलिए यहाँ पे क्लच को कर देते हैं सेटिंग। क्लच हो गया सेटिंग। अब चलिए करते हैं इग्निशन ऑन, बाइक को करते हैं स्टार्ट। जो इंजन के अंदर सारा सा झरझर का साउंड तो बिल्कुल रिमूव हो गया। तो बस इस बाइक का टेंशनर खराब था, वो भी कस्टमर का 1400 रुपया बचा दिए। टेंशनर को हमने कर दिया रिपेयरिंग और काम हमारा बन गया। अब देखिए इंजन का साउंड। देखते हैं ये टेंशनर कितना दिन चलता है रिपेयरिंग करके, क्योंकि इसका प्राइस जो है 1400 से 1500 रुपया है, और वो भी ऑलमोस्ट स्प्रिंग खराब होने के बाद ही इसका टेंशनर फेल होता है। बाकी टेंशनर खराब नहीं होता है। स्प्रिंग टूटेगा तो टेंशनर खराब होगा। स्प्रिंग को आप जुगाड़ से काम चला दीजिए, टेंशनर आपका प्रॉपर फिर से वर्क करेगा। फिलहाल इस बाइक का टेंशनर का प्राइस क्या है, पार्ट नंबर क्या है, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या वीडियो का आई बटन पर लिंक मिलेगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। अगर रिपेयरिंग वेस्ट है या फिर नया डालना, फटाफट से कमेंट कीजिए। तब तक चैनल पर ना तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।